टोयोटा यारिस, इसके एसी में ये इशू था, इसके एसी ब्लोअर में आवाज़ आ रही थी तो कस्टमर काफ़ी डिस्टर्ब था। अब आवाज़ दो चीज़ों से आती है, या तो ब्लोअर की मोटर में आवाज़ होती है या ब्लोअर के अंदर कोई चीज़ गिरी होती है। अब हम इसका ब्लोअर ओपन करेंगे। मोस्ट ऑफ द कार्स का ब्लोअर कंसोल के बैक साइड पे होता है, लेकिन यारिस का ब्लोअर स्टीयरिंग साइड के लेफ्ट पर है। फर्स्ट इसके प्लास्टिक फ्रेम ओपन करना पड़ता है, देन गियर कवर, देन इसका हैंड ब्रेक कवर ओपन करेंगे और उसके बाद एयर डक्ट एक ओपन करेंगे जो नीचे पैरों की तरफ हवा लेकर आती है। फिर उसके बाद एक रॉड ओपन करना पड़ता है। फिर सारी चीज़ें ओपन करने के बाद ब्लोअर की जगह बन जाती है और ब्लोअर के 3 पेज खोलने के बाद ब्लोअर बाहर आ जाता है। अब मैं आपको इसका ब्लोअर बाहर निकाल कर दिखाता हूँ। ये देखें, ये टोयोटा यारिस का ब्लोअर है और इसके अंदर ये एक पेपर का पीस गिरा हुआ था जिसकी वजह से ये शोर कर रहा था।